सो मैंने अभी तक इसको ओपन नहीं किया, सो इसको ओ माय गॉड ओ माय गॉड ओ माय गॉड ओ माय गॉड, बड़ा वाला ब्लूपर देख रहे हो आप, पूरा नीचे गिर गया। सबसे लाउडेस्ट वाला अभी आया। वीडियो में मजा आया हो तो मेक श्योर, अभी भी आ रहा है, अभी भी बर्ब्स आ रहे हैं। सो हेलो गाइज, हाय, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो इन दिस वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक चैलेंज वीडियो। यस गाइज, बिकॉज मैंने काफी दिनों से कोई चैलेंज वीडियो नहीं की थी, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोग के साथ एक चैलेंज वीडियो शेयर किया जाए। सो इन दिस वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक चैलेंज जो काफी ज्यादा ट्रेंडिंग है अभी, और उस चैलेंज का नाम है बर्ब चैलेंज। सो गाइज, इससे पहले मैंने ये चैलेंज कभी नहीं किया है, ये मेरा फर्स्ट टाइम है। सो काफी यूट्यूबर्स कर रहे थे तो लोग बहुत पसंद कर रहे थे और मजा भी आ रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी करूँ। इससे पहले मैंने ऐसा कोई चैलेंज नहीं कर रखा है, सो कोई भी गलती अगर मेरे से हो जाती है तो उसके लिए सॉरी। आई नो ये काफी ज्यादा वियर्ड चैलेंज होगा, बट कुछ लोगों ने रिक्वेस्ट की थी तो मैंने सोचा जब रिक्वेस्ट है तो क्यों ना करा जाए। सो आप लोग के लिए कुछ भी। सो या गाइस, इस वीडियो में मैं आपके साथ बर्ब चैलेंज शेयर करूंगी। अगर आपको नहीं पता है कि बर्ब चैलेंज क्या है तो मैं बता देती हूँ कि बर्ब चैलेंज क्या होता है। तो बेसिकली इस चैलेंज में हमें क्या करना होता है कि एक स्प्राइट का बॉटल लेके पूरा उसको पीना होता है, देन आपको बर्ब्स आते हैं कि नहीं वो चेक करना होता है। लाइक मेरे पास ये स्प्राइट का बॉटल है, इसको मैं पूरा पीऊंगी और मुझे बर्ब्स आते हैं कि नहीं वो चेक करना होता है, और कितने बर्ब्स आते हैं वो काउंट भी करना होता है। सो बर्ब चैलेंज बेसिकली यही है, आपको कोई भी सॉफ्ट ड्रिंक का बॉटल लेना है, देन उसको पूरा पीना है और कितने बार आपको बर्ब्स आ रहे हैं वो काउंट करना है, और पूरा पीने के बाद आपको बर्ब्स आ रहे हैं कि नहीं ये भी चेक करना है। बर्ब चैलेंज यही है। सो या गाइज, मैं इसलिए स्प्राइट का बॉटल लेकर आई हूँ बिकॉज मैं सॉफ्ट ड्रिंक पर्सन नहीं हूँ। हाँ, मुझे एक टाइम पे सॉफ्ट ड्रिंक बहुत ज्यादा पसंद था, बट 1 to 2 ईयर से मैंने सॉफ्ट ड्रिंक पीना छोड़ दिया है। सो मुझे आदत नहीं है पीने की, इसलिए मैंने स्प्राइट का छोटा वाला बॉटल लिया है। बिकॉज बड़ा वाला अगर लेके आती तो मैं नहीं पी पाती उतना बड़ा, इसलिए वेस्ट हो जाता। इसलिए मैंने सोचा कि छोटे वाले बॉटल के साथ मैं ये चैलेंज करूंगी। सो या गाइस, बिना ज्यादा बातें की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं मुझे बर्ब्स आते हैं या नहीं। और गाइस, ये पूरा खत्म करना है, सो वीडियो लंबा होगा, सो उसके लिए सो सॉरी फॉर दैट। बिकॉज बर्ब चैलेंज है तो पूरा खत्म करेंगे और बर्ब्स काउंट भी करेंगे, सो वीडियो तो लंबा होना ही है। सो उसके लिए सो सॉरी। तो या गाइस, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो मैंने अभी तक इसको ओपन नहीं किया, सो इसको ओ माय गॉड ओ माय गॉड ओ माय गॉड ओ माय गॉड, बड़ा वाला ब्लूपर देख रहे हो आप, पूरा नीचे गिर गया। तो गाइस, आपने देखा ना, ये खुलते ही मेरे ऊपर पूरा गिर गया। वीडियो की शुरुआत में ही बड़ा वाला ब्लूपर हो गया। मैं इसको ओपन कर लेती हूँ। सो स्टार्ट करते हैं। मुझे सॉफ्ट ड्रिंक पीने की आदत नहीं है, एक्चुअली एक टाइम पे थी बट अभी छूट गई है। सो जब भी मैं पीती हूँ ना अभी इसको, तो पूरे गले में जलन होती है। एक बार और गाइस, मुझे ये भी नहीं पता कि मैं इसको पूरा पी पाऊंगी कि नहीं, बिकॉज ये वीडियो मैं डिनर करने के बाद शूट कर रही हूँ। सो मेरा पेट पहले से ही फुल है और ऊपर से इतना बड़ा स्प्राइट। गाइस, आप लोग काउंट करते रहना, मुझे 3 बार मुझे बर्ब्स आए हैं। 4, 5। मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि बर्ब्स आने के बाद खांसी क्यों आ रही है। 6, 7,
7। पता नहीं मुझे लाउडेस्ट बर्ब्स आएंगे कि नहीं, बिकॉज मुझे बर्ब्स बहुत कम आता है। अब देख लो पसीना आ गया, बट अभी तक लाउडेस्ट बर्ब नहीं आया। अभी आए। या गाइस मैंने पूरा खत्म कर सबसे लाउडेस्ट वाला अभी आया, फाइनली आ गया खत्म होने के बाद। सो या गाइस मैंने पूरा खत्म कर दिया, जैसे कि आप देख सकते हो। सो गाइस लाउडेस्ट बर्ब सबसे लास्ट में आया। सो अभी आया लाउडेस्ट बर्ब, आपने देखा ना खत्म करने के बाद। तो या गाइस ये था मेरा आज का वीडियो। अगर वीडियो आपको इंटरटेनिंग लगा हो या पसंद आया हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर मुझे बताइएगा, मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा। और वीडियो थोड़ा वियर्ड था, मुझे पता था, बट आपके लिए कुछ भी यार रिक्वेस्ट आई थी इसलिए मैंने कर दिया ये चैलेंज। और आप लोग कोई और चैलेंज मुझसे कराना चाहते हो या फिर कोई रिक्वेस्ट चैलेंज है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो, मैं आपकी रिक्वेस्ट जरूर पूरा करूंगी। और आप इसका पार्ट 2 देखना चाहते हो या नहीं ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। सो गाइस अगर आप चाहते हो कि मैं बड़े वाले बॉटल के साथ ये वाला चैलेंज करूँ, मैं जरूर ट्राई करूंगी। आप लोग कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। और वीडियो में मजा आया हो तो मेक श्योर अभी भी आ रहा है, अभी भी बर्ब्स आ रहे हैं। सो गाइस अगर वीडियो आपको आज पसंद आया हो तो मेक श्योर मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा रेड कलर के बटन को प्रेस करके। और बगल में ही घंटे का ही आइकन है उसको भी जरूर क्लिक करिएगा ताकि मेरी कोई भी आने वाली वीडियो आपसे मिस ना हो, बिकॉज मैं ऐसे ही चैलेंज करते रहती हूँ। इससे पहले मैंने गैगटॉक चैलेंजेस किए हैं अपने चैनल पे। सो अगर आप नहीं देखे हो तो मैं आई बटन पे लगा दूंगी, आप यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हो। गाइस आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। सो इंस्टाग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और स्क्रीन पे भी मेंशन कर दूंगी। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है रिंकू ओझा। सो मेक श्योर वहां पे मुझे फॉलो कर लीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय।